अच्छा लगा उसके बाद बोल रहे हो आप भाव के पहले से डिसाइड किए थे। साजा येलो टेंट आल्सो इट लुक नाइस दिस। ये निकलवाओ ना सर, ये येलो 2300 और आज का आउटफिट फ्रॉम स्क्रैच बहुत स्पेशल होने वाला है बिकॉज हम बनाने वाले एक सुंदर सी साड़ी जो 100% मेड इन इंडिया होगी, हम घर से बनाएंगे एंड वी आर गोइंग टू बी एबल टू फ्लॉन्ट इट इन जापान। आई नो दिस इज गोइंग टू बी अ वेरी गुड वीडियो बिकॉज साड़ी क्या बनी है बॉस। आई एम फिल्मिंग दिस इंट्रो आफ्टर आई एम बैक फ्रॉम जापान, आई हैव वोर्न इट एंड द होल वीडियो टर्न्ड आउट so beautiful. The only reason I couldn't do the intro before was because I was in such a rush while making it. In literally 2 days, humne pura execute kiya. Sari designing, sari fabric shopping, stitching, sab kuch. Literally, it's like a 48-hour challenge. Because first, I wanted to partner with some brand and be able to do the sari shoot that I usually do. Maine ye saal ke start mein, when I started traveling solo, I took my first solo trip to Paris in the beginning of the year. And I wore a sari in Paris and I enjoyed it thoroughly. Because firstly, sari is such a ब्यूटिफुल अटायर, मुझे साड़ी पहननी बहुत पसंद है एंड सेकंडली व्हेन यू वेयर अ साड़ी अब्रॉड यू आर रिकॉग्नाइज्ड एज एन इंडियन इमीडिएटली, वो लगती है इतनी सुंदर है, इंटरनेशनल पीपल लुक एट यू विद आल्सो यू आर टेकिंग योर कल्चर अब्रॉड एंड फ्लॉन्टिंग इट सो ब्यूटिफुली। आई लव डूइंग इट इन पेरिस, लाइक इट वॉज लाइक अ थ्रिलिंग एक्सपीरियंस फॉर मी, तो इसलिए मैंने स्पेन में भी किया था। अगेन इन जापान आई हैड अ रियली रियली गुड टाइम, आगे आप वीडियो में देखोगे कि वी हैड सच अ गुड टाइम शूटिंग इन जापान विद दिस। लाइक आई टोल्ड यू ऑल दैट आई वांट टू पार्टनर विद अ ब्रांड इनिशियली बट आई वॉज नॉट एबल टू because no brand was able to provide a sari for 15 days aur fir koi brand kar nahi pa raha tha to humne bola kya zarurat hai koi brand ki banane ki sari jab hum khud hi outfit from scratch experts hai, matlab khud ke kapde bana ke hum bechte bhi hain abhi, to hum khud hi bana lenge। So with that idea, like 2 days before my trip I got up to make a sari and that's why it became like a super rushed process। jo mujhe japan mein shoot karna tha, I had like 2 things in mind very clear। One, I wanted a pop of color and floral, ye dono to hona hi chahiye meri sari mein because japan in general is so neutral, all them just prefer wearing neutrals, I want to stand out। जब मैंने पैकिंग भी की थी पूरी मेरी पैकिंग में आई मेड श्योर दैट आई एम पैकिंग कलर, आई एम पैकिंग फ्लोरल्स बिकॉज़ आई एम अ ब्राइट पर्सन, आई लाइक टू वेयर फ्लोरल्स एंड कलर्स एंड आई फील हैप्पीयर डूइंग दैट। और जब मैं खुश हूं तो मैं कॉन्फिडेंट रहती हूँ मेरे आउटफिट में एंड इंडिया इज नोन फॉर इट्स कलर्स, लाइक इफ आई एम वेयरिंग अ साड़ी इट हैज टू बी ब्राइट। तो जब हम फैब्रिक शॉपिंग गए थे ये दो माइंड सेट से ही गए थे कि फ्लोरल्स लेना है या तो फिर पॉप ऑफ कलर लेना है। सो दिस इज लाइक द जनरल आइडिया बिहाइंड द फैब्रिक शॉपिंग बिफोर वी हेड इनटू द वीडियो, I wanted to get that clear for y'all and it had to be like a flowy diverse sari ke main wapas aake bhi usko use kar saku aur fir main apne liye bana rahi thi sari, to I wanted to make sure ki ye aisi sari hai ki main baad mein koi function mein bhi pehen saku, kisi ki day time wedding hogi ya koi acha elegant reception hoga to I can definitely restyle this sari piece, it's turned out like that। to aapko bhi wedding season ke liye bahut acha inspiration milega, it's very diverse, agar aapko diwali pe bhi sari pehenna hai you'll get a great inspo in this look। but before we head into the video I would like to thank our partner sponsors for today's video and that is Aqualogica। I am very grateful to them कि उनकी वजह से I can dream so big और इतना मस्त content आपके लिए ला सकती हूँ जो इंडिया में साड़ी बना रहे हो और हमारा कल्चर उठा के पूरा जापान तक लेके जा सकते हैं। और आज जिस प्रोडक्ट के बारे में I'm going to talk to you all is one of my favorites from their range, that is their oil free moisturizers, because these are very good no matter what climatic condition you stay या फिर आपकी कैसी स्किन टाइप है, because it's a very sorted formulation, एकदम lightweight सा formula। I personally love the Illuminate Plus oil free moisturizer because it sits so beautifully on my skin under makeup। First I used to have really really oily skin but abhi over time my skin has become more like combination and dry skin type, my skin does not get dry underneath makeup bilkul crack nahi hota hai, pura time glowy aur dewy rakhta hai, abhi maine skin dhoke aayi so it's absolutely got no product whatsoever on it। So let's take like 2 pumps is how much I particularly prefer of this moisturizer and you can see kitna easily it just melts into my skin, just drinks the hydration and beautiful glow that is added to your face and it's not sticky at all। Let's take some tissue and test it for सेल्फ की, देर इज नो ट्रांसफर व्हाटसोएवर, बिल्कुल भी ऑयलीनेस नहीं है आपके फेस पे, तो आपकी स्किन अच्छे से मॉइस्चराइज हो गई है, आपकी स्किन ग्लोई और हाइड्रेटेड रहेगी लंबे घंटों के लिए बट आपको वो चिपचिपा वाला फीलिंग नहीं आएगा। लिटरली दैट्स व्हाट आई एम आस्किंग फ्रॉम माय मॉइस्चराइजर एंड आई पर्सनली प्रेफर दिस वन बिकॉज इट हैज वाइल्ड बेरीज एंड अल्फा अब्यूटिन एंड इट हेल्प्स विद माय हाइपर पिगमेंटेशन जो मेरे लिए कंसर्न एरिया है। बट दे ऑल्सो हैव 2 मोर वेरियंट इन द रेंज, दे हैव गॉट द ग्लो प्लस ऑयल फ्री मॉइस्चराइजर जिसमें पपाया और विटामिन सी है, इट्स अ ग्रेट मॉइस्चराइजर इफ यू वांट दैट ग्लोई ड्यूई स्किन, देन this is the one you should opt for। And then we've also got watermelon and niacinamide in the
मॉइस्चर रेडियंस प्लस ऑयल फ्री मॉइस्चराइजर एंड दिस इज ग्रेट इफ यू हैव एक्ने मार्क्स एंड यू आर डीलिंग विद दैट. समटाइम्स आई इंच टुवर्ड्स दिस बट मोस्टली आई गो फॉर माय इल्यूमिनेट प्लस वन. दिस इज माय सेकंड बॉटल ऑफ दिस. दीज मॉइस्चराइजर्स आर ऑल्सो नॉट हैवी ऑन फ्रेग्रेंस. जो आपको पता है मेरी स्किन फ्रेग्रेंस सेंसिटिव है, तो अगर आपकी भी सेंसिटिव स्किन टाइप है यू आर सेफ टू यूज दिस. दे आर ऑल्सो वीगन, क्रुएल्टी फ्री एंड इट्स अ क्लीन स्किन केयर ब्रांड. साथ ही में मेरे डिस्काउंट कोड के साथ आपको हमेशा एक्वालॉजिका की वेबसाइट पे 20% ऑफ मिलेगा. वेन एवर यू प्लेस एन ऑर्डर ऑन द एक्वालॉजिका वेबसाइट दे ऑल्सो प्रोवाइड क्लीन ड्रिंकिंग वॉटर टू somebody who's in need. So you are helping in a social cause as well. इसी के साथ let's go fabric shopping to make our sari which we are going to be able to flaunt in Japan. This is how you're calling me. I'm some jhadu. I'm not coming. I'm not coming. You have to take me. Come fast. What are you on your toes like that? Bye. Hello. How dare you leave me? How dare you? How dare you leave me? Why you came, ask Masi? Why you came? Y'all all are bhadkaing him against me. Good boy. Come on. Open now. This stool is not there to sit. You go in the shop, stool is there to sit. We have come to buy kapda. Chalo, what are you buying? Kapda for Mashi. Ishi, you become bhari bharkam. Bhari bharkam. My tailor has come also over here. रेडीमेड ले लूं क्या सारी? हाइट का ही प्रॉब्लम है. इसलिए तो मैं आया, मैं बोला कि साड़ी का लेंथ बैठना चाहिए, जरूरी है. दो दिन में चाहिए? वो तो हो जाएगा, अजहर की एक्सपर्टीज है. कैसा चाहिए साड़ी के लिए? एकदम फ्लोई फ्लोई. ऐसा चाहिए भरेला? थोड़ा सा भरा हुआ, फ्लोई फ्लोई. थोड़ा ब्राइट कलर चाहिए मेरे को, येल्लो जैसा. थोड़ा वर्क चाहिए. Who wants kapda? As in, you want kapda? She said no. Masi wants kapda. ये थोड़े enough है साड़ी के लिए. See this? Looks good. I like it. Length छोटा है ना? Don't tell me in one shot. I'm liking your fabric. ऐसी मेरे को कुछ चाहिए, थोड़ा फ्लोरल और दिस कलर इज प्रिटी. मुझे येल्लो चाहिए था, ऐसे में येल्लो है. वो पिंक दिखाओ ना, पिंक भी बहुत सुंदर है. हाँ, कितने रुपया मीटर है ये? दे हैव अ वेरी गुड कलेक्शन. क्या भैया, अच्छा लगा उसके बाद बोल रहे हो आप भाव के पहले से डिसाइड किए थे? नो बट आई डोंट लाइक इट. एक बार वो निकाल के दिखाओगे वहाँ से? फोर्थ नहीं अच्छा लग रहा है. दिस इज नॉट द सेम थिंग, दिस इज दैट फॉइल थ्रेड. ये वाला ड्रिप कराओ, ये दोनों भी करेंगे. पहले पिंक करो, पर्पल मेरे पास सारी है. ऐसा नहीं कर सकते कि नीचे से अलग और ऊपर अपन यही कलर का प्लेन लेंगे, तो ऊपर से प्लेन डाउन. यू शुड हैव द एम्ब्रॉयडरी और अप, यू शुड हैव द एम्ब्रॉयडरी. हाउ डाउन यू शुड हैव द एम्ब्रॉयडरी? प्लीट प्लेन चलता है ना, ये प्लेन कैसे? दिस इज सो एक्सपेंसिव टू डू पूरा. कितना मीटर? 5.5 लगता है. आपको 5.5 नहीं रहेगा भाई. आप चीज थोड़ा 5.5 ये फैब्रिक भी बहुत अच्छा लगेगा, बट एज अ कॉकटेल नाइट या संगीत नाइट के लिए. जो पैन के लिए थोड़ा अपने को ऐसा चाहिए, फ्लोरल फ्लोरल कलरफुल. ये ट्राई करे क्या? विच वन तुमको अच्छा लगा? मेरे को एक्चुअली येल्लो ही माइंड में था. ये फ्लो ही नहीं होएगा ना, लेकिन ये वाला भी निकाल दो ना भैया. ये चौथा नहीं, वो फ्लो नहीं होएगा साड़ी के लिए. वेरी कॉटन कैंडी. इसके अलावा और क्या है? आप तैयार साड़ी नहीं? ये तुम मौज कैसे करोगे नीचे? ये तुमको ये अच्छा लगा कि नहीं? ये फैब्रिक अच्छा है कलर. हाँ कलर नहीं इसका,
ब्लाउज क्या रखोगे? ब्लाउज के लिए कुछ ऐसा लेना पड़ेगा। ब्लाउज छोड़ो, ब्लाउज बाद में, पहले अपने को नीचे का। मेरे को ये इसकी पूरी साड़ी नहीं बनाने की है। अगर ये लेंगे अपन तो फिर ऊपर लेंगे या नीचे लेंगे और दूसरा प्लेन लेंगे। प्लीट आती है साड़ी की। हाँ, प्लीट में लेके यहाँ से पल्लू निकाल देंगे इसका। हाँ, तो प्लीट के लिए लाइट पिंक कलर लेंगे ना कि डार्क पिंक? प्लीट के लिए तो यही यूज करेंगे ना, ये वाला पिंक अच्छा लग रहा है। नहीं, नीचे वाली प्लीट्स के लिए आई वांट प्लेन कपड़ा। हाँ, तो ये वाला ले लेंगे लाइट पिंक। तुम दिखाओ इसमें प्लेन कपड़ा कॉन्ट्रास्ट में। और कौन से कलर ऑप्शंस थे इसमें? पर्पल, ब्लू। नो यार, दिस इज तो टू वाइब्रेंट। नो, आई डोंट लाइक इट्स शियर ना, देन आई लव टू, आई डोंट नो हाउ टू पे। साड़ी में क्या लाइनिंग डाल सकते हो अगर शियर हो? नहीं, पेटीकोट आएगा नीचे का, नहीं ऊपर, बट फिर ब्लाउज दिखता है। ये ड्रेप करो। सी, या इट्स क्लियरली लुकिंग नाइस। उससे ये बेटर लग रहा है। इसका पूरा साड़ी भी अच्छा दिखेगा। इसको फ्लोई रखेंगे कि पूरा वो करवा लेंगे? फ्लोई रखेगी तो बेटर लगेगा। आई एम नॉट फुल्ली कन्विंस सबरीना, इट्स गुड बट इट्स नॉट वेरी। दिस इज द न्यू दैट आलिया भट्ट वाला साड़ी वाला पहन चुकी हूँ मैं ऑलरेडी, दैट सेम थिंग। जॉर्जेट करे फिर फ्लोइंग, और खाली बॉर्डर लगा देंगे तो भी अच्छा रहेगा, बड़े पने मिले लो। बट उस पर कुछ भी काम नहीं आएगा ना, के ऊपर से थोड़ा एम्ब्रॉयडरी करवा देंगे। कितना जल्दी करेगा? दो कारीगर हम काम करेंगे। ये येलो देखो ना एक बार, ये येलो निकलवा। नहीं, पुट लेस एंड आई विल गेट अ हैवी ब्लाउज, लाइक द बैकग्राउंड इन जापान माइट बी लाइक अ रेड श्राइन एंड ऑल, सो आई एम पिक्चरिंग टेकिंग अ फोटो इन फ्रंट ऑफ दैट। साड़ी शुड स्टैंड आउट। अच्छा भारी कपड़ा अपन ब्लाउज के लिए लेते हैं। मिलेगा ना अच्छा कपड़ा इधर? येलो इतना कपड़ा है, वो है ना हैंडवर्क का टाइम नहीं है अपने पास। ये निकलवाओ ना इधर, ये येलो साड़ी बनेगा? नहीं बनेगा। कितने का पन्ना है ये? 44 का पन्ना। 44 का पन्ना 60 में चाहिए। सी ना, दिस इज गिविंग ना। या दिस इज प्लेस इन अ हैवी ब्लाउज। या दैट्स द आइडिया। तो ले लो फिर इसने यहाँ पे जॉइंट मार के। बट पन्ना इज ओके और हाइट का पन्ना। वो वही बोल रहा है ना कि इसके ऊपर अपन जॉइंट ऊपर मारेंगे कि वो अंदर चला जाएगा, क्योंकि अभी आप यहाँ से लोगे। ये देखो इतना लेंथ अपने को आ रहा है, लेकिन अंदर जान डालने के लिए चाहिए ना कम से कम 4 इंच का तो चाहिए ये पट्टा तुमको। ठीक है, ये येलो अच्छा लग रहा है ना। जस्ट चेक हाउ इट लुक्स विद माय स्किन, ऑल्दो आई नो आई लव येलो एंड आई लुक गुड इन येलो। खाली ऊपर दे दो मुझे स्किन के साथ। दिस लुक्स गुड ना, इट्स शाइनी येलो। क्या ये मोडल सर? सैटिन जॉर्ज। सैटिन जॉर्ज तो कितना मीटर लगेगा इसको? 6.5-7 मीटर। आई वॉन्ट अ प्लेन साड़ी बिकॉज आई फील लाइक द बैकग्राउंड इन जापान इज गोना बी सो बिजी कि वो बिजी कपड़े अच्छे तो लग रहे हैं बट जापान के बैकग्राउंड के लिए नहीं सही रहेंगे। अभी हम अच्छा भरा हुआ ब्लाउज ले सकते हैं इसके साथ, ये भी अच्छा लगेगा ना। कलर भी मैचिंग है, बॉर्डर भी ऐसा कुछ देख लेंगे कंट्रास्ट। पिंक, पिंक में और कुछ ऐसा काम वाला बॉर्डर नहीं, बहुत ऑफ लग रहा है बॉर्डर लग रहा है। और भी होंगे ना कपड़े, सिर्फ इतना ही क्यों घूम रहे हो अपन? साड़ी के लिए नहीं, ये ब्लाउज के लिए चाहिए। ब्लाउज के लिए बढ़िया है, सबसे हेवी मतलब देखें वर्क में रहती है। और कुछ ये सब चुभेगा? चुभेगा बाबा, अस्तर लगाओगे बट बाहर से चुभेगा, बहुत ग्लैम वाइब्स हो जाएगा। वो वाला सही था, ग्रे वाला अच्छा लगेगा। वो दिस पिंक, ये थर्ड वाला निकालो, ये वाला। हाँ, बहुत ब्राइट हो गया, नहीं कहीं अच्छा लगेगा। सी, और कुछ है इसमें ऐसे कलर में? ये बताओ, वो इधर भी देखते नहीं, ब्लाउज के लिए छोड़ दी जाएंगे बराबर। एक बार वो ग्रे कपड़ा भी लेके आएंगे क्या, तो मैं कंपेयर करके देखूं। सटल पिंक करना है तो इधर भी है देखो, अजर पांचवा वो लाल के ऊपर, वो थोड़ा टोन डाउन पिंक है। दीज आर आर ऑप्शन, वी द गो ग्रैंड इंडियन ट्रेडिशनल विद दिस, और वी डू ब्रोकेड रॉयल इंडियन ट्रेडिशन विद दिस। विच वन आर यू लाइकिंग? कौन सा? ग्रे वाला?
दिस इज लुकिंग गुड बिकॉज दिस हैज अ येलो है ना, इट लुक्स लाइक इट बिलोंग्स. ठीक है भैया, ये ब्लाउज के लिए और ये साड़ी के लिए कर दो, डन. यू गाइज लुक एट हाउ कूल दिस थिंग इज. बेसिकली ये कांच की फ्रेम, कांच है क्या, एक्रेलिक कांच है. एंड दे हैव केप्ट दिस मच पोर्शन clear, so you can put any kapda and see if the blouse is going with the top. So cool, damn cool hai, pehli baar dekh rahi hu main so kuch. Sabrina noticed it. Ishan, this will drop, fall on you. Don't push it. Kya aankhon mein itni masti hai na. Toy shop is not here, toy shop is at the signal. First we'll give paisa to uncle because we are taking kapda. No, without paisa why he'll give us kapda? We have to give paisa, then we'll eat pani puri or shev puri. Shevpuri and then we'll go to toy shop because see Shevpuri is opposite us and then at the signal is toy shop. Okay, ha, okay, good boy Ishu. Let's pay. Time for lace chahiye saadi ke liye. Ye blouse bhare hue border ka hai. ये नहीं जाएगा. दिस इज लुकिंग सो गुड. दैट इज द सेम लाइक अंडरलाइन वर्क एंड पिंक भी मैचिंग है और येलो भी मैचिंग है. इससे ज्यादा सुंदर तो ये है. इट्स नाइस एंड ब्रॉड ऑल्सो, इट विल कवर द दिस वेरी नाइसली. इसका बेस कलर इससे बराबर जा रहा है एकदम. सॉलिड कलर है वो. अच्छा, ओह गॉड दिस पिन वाज गोइंग टू पोक मी राइट नाउ. आई लाइक दिस, आई डोंट लाइक दिस बिकॉज ऑरेंज तो है ही नहीं अपने ये वाले कपड़े में. हैज टू मैच समथिंग, वी हैव टू मेक सम कोहेजन हैपन ओवर हियर. थोड़ा तो ऐसा मैची होना चाहिए, ये लाइट येलो ये इसके साथ. एक मिनट अंदर आके देख लो ना, ये अच्छा लगा. मैं यू आर ईटिंग पानीपुरी शिवपुरी आउटसाइड एंड ईशान इज स्टिल ईटिंग शिवपुरी. सो आई हैव कम इनसाइड टू बाय लेस एंड फिनिश द आउटफिट ऑफ सो दैट अजर कैन देन स्टिच इट. या तो ग्रे या तो येलो बेस में लगेगा. यही बेस्ट है. कितना रुपया है ये? 2300 लेस का भाई. 2300 की लेस है, ये अच्छी है ना, बट 2300 की अच्छी नहीं है. कपड़े का भी उतना भाव नहीं है भैया. ये मशीन का ही है मगर अलग काम है, अलग है ना, हैंड जैसा काम है. ये सब इसी में जो डाला हाथ से डाला हुआ है, ये हाथ का ज्यादा काम नहीं है. पर 2300 नहीं भैया, बराबर भाव करके दो. ये सबसे बताया. शिट, आई हैड द ट्रॉमा ऑफ माय लाइफ. आई थॉट 2300 पर मीटर, तो 20,000 की लेस. उतने की मैं रेडीमेड सारी बना के आती भैया. मैं लेता ही ठीक है, डन करो. 5,000 में बन गई मेरी साड़ी. आप नहीं बचे हो भैया. आपका हो जाता है अलग से. चलो अभी तो कब बना के दोगे सर मेरे को? परसों ना. यस थैंक यू. और लटकन भी दिखा दो ना. इससे बड़ा दिखाना है. मैं खड़ा था पिंक छोटा कर देना. क्या होता है लटकन, कैसे छोटा करोगे? भारी चीजें मत लो, मेरे को जो 23 केजीज अलाउड है. नहीं नहीं यार, ये नहीं अच्छा लग रहा. ये अच्छा है, ये अच्छा है, बट मेरे को ज्यादा भारी नहीं चाहिए सर. ये तो पूरा का पूरा लहंगे के साइड में जो लगता है वैसा है. दो ही लो, दो. कलर मस्त लग रहा है ना. ब्लाउज दिखाओ, ब्लाउज दिखाओ, ब्लाउज. भारी है मेरा लगेज में, मेरे को फुल स्लीव्स दिया ना. हाँ वेरी गुड, नाइस कलर. यू डिडंट सी ना, आई फॉरगॉट यू डिडंट सी. अच्छा पूरा रेडी है प्लीट्स के साथ, अमेजिंग. तो इसमें पेटीकोट भी नहीं लगेगा ना? पेटीकोट डाला हो ना अंदर. अच्छा ओके, बट ये नीचे से बराबर गिर रही है. बराबर ही गिरेगा, पहनो पहनो पहनो. हाँ वही देख रही हूँ मैं भी. नीचे नहीं है, पहनने तो बराबर दिखेगा. अच्छा ठीक है, पकड़ा हूँ ना ये. मस्त है ना, खाली इधर जिप है, स्कर्ट के जैसा चढ़ा लो सारी प्लीट्स अच्छी तरीके से. इट जस्ट गेट स्टिच्ड ओवर हियर. यू कैन इवन गेट योर नॉर्मल रेगुलर साड़ीज प्लीटेड एंड स्टिच्ड बाय योर टेलर. अगर आपने कोई दुकान से खरीदी है, यू कैन गेट इट स्टिच्ड एंड प्लीटेड लाइक this. I'm sure you all know this, I'm just letting you all know in case you all don't. aur seedha pallu turn kar liya and it looks so beautiful, so pretty. blouse mujhe slightly arms pe se tight lag raha hai, but that's the only fitting I need. apart from that looks really nice. peeche se baanthi hu na blouse, lamba nahi hai bahut pallu,
मस्त लग रहा है मेरे को, चाहिए ना ड्रामा शूट पे। बट थोड़ा अजहर मेरे को ये लूज है कमर पे से और वो टाइट है ब्लाउज। बचपन लेके आया है ये ना, इधर से मेरे को टाइट चढ़ाने में मेरी जान चली। ये ऐसा क्यों आ रही बैठने गला, कभी भी तुम्हारा बराबर नहीं है ये वाइट पाइपिंग। वो वाइट पाइपिंग दिख रही है, वो तुम्हारा लाइनिंग बराबर नहीं है। वो कप है ना, कप कप दिख रहा है। ये ऐसी आनी होती है ना, प्लीज इतनी मस्त आ गई। देखो मम्मी मेरे को साड़ी पहन के सब लोग ऐसे ही करते हैं। कौन करेगा बागजबारी सेफ्टी पिन के साथ? कुछ चुप भी नहीं रहा मेरे को, मालूम नहीं पड़ेगा। But the border of the sari is so matching to your blouse, yes, you know. The lace so, selection yes. is perfect. Yes. Lace is perfect. Literally looks like yeah, right, right. Length barabar. Yes. Length barabar. You could have taken that na blouse ka kapda jo tha wahi tu le sakti thi na sari ke liye. He said no. Okay. Bahut mehanga padta tha. Ye 9 meter hum log ko 2000 ki. इसको लूज है, ये देखो लूज है, टाइट कर देना ये, और ये टाइट है, इसको लूज करो बस, बाकी परफेक्ट। सीधा जापान में। Several days later. हम फाइनली जापान पहुंच गए हैं। It's the day today and I'm gonna wear my sari and go enjoy myself in the streets of Japan. But there are some very minor, obvious problems with the sari का ब्लाउज right now. ये तो वही बात हो गई, दूर से देखोगे तो सब अच्छा दिखेगा, बट जितना नजदीक आओगे उतने ही प्रॉब्लम्स पाओगे। जब मैंने स्लीव्स लूज करवाने बोली अजहर को, ही मेड स्लाइटली टू लूज, सो आई एम नॉट लाइकिंग दैट बैगी फील एट द एंड ऑफ इट। द थिंग इज दिस कपड़ा इज वेरी थिक, तो वो थोड़ा भी अगर एडजस्टमेंट कर रहे हैं ना तो मतलब वो दिख के आ रहा है, एंड ना वो चोन जमा हो रही है। तो ये वेल फिटेड नहीं है। फर्स्ट इट वाज वेरी वेल फिटेड इन द लास्ट ट्रायल, बट आई वाज नॉट एबल टू मूव माय आर्म्स, सो ही मेड स्लाइटली लूज एंड नाउ इट लुक्स अ लिटिल बैगी अराउंड दिस एरिया। आई आल्सो फील लाइक इन 7 डेज आई हैव लिफ्टेड सो मच सूटकेस के ये सारा एरिया थोड़ा सा यू नो फैट लॉस हुआ है, प्रोटीन बिल्डअप हुआ है, तो आई हैव आल्सो लॉस्ट अ लिटिल बिट ऑफ फैट व्हिच कुड बी लीडिंग टू दैट। सेकंड प्रॉब्लम के लिए मुझे साड़ी पहनना पड़ेगा, देन आई शो यू। पीछे टर्न हो कोई पर देखो, यहाँ पे अंगूठे जैसा ये वाला था वो सेम ही हुआ ना? नहीं नहीं, वहाँ पे थोड़ा ज्यादा है। सेंड स्ट्रेट एंड थोड़ा स्पेस छोड़ो इधर, वो हो पाएगा। ओ यस यस, आया आया। इट्स नॉट पोकिंग यू राइट? नो नो, क्योंकि मुझे दिख नहीं रहा है, पर बाहर आ चुका है वो। ये बाहर आया बट ये पिन नहीं हो रहा साथ में। क्यों? बहुत ज्यादा ले ली एरिया? नहीं नहीं, बहुत कम लिया, मटेरियल हियर इज वेरी थिक। Like she's struggling a lot to be able to pin the sari piche because I have a little bit of walking to do till I reach the temple where we are shooting. So hum log ekdam sari secure karne ki koshish kar rahe hain, and ye kapda itna thick hai na blouse ka, that's the main issue. What? Pinning jo hai, एक बार साड़ी पहनो ना तो स्लीव्स लूज है ऐसा दिखता नहीं, और एक बार मैं वीडियो भी बना लूंगी इंस्टाग्राम के लिए तो बिल्कुल भी नहीं समझेगा। मैं मेरी यूट्यूब वाली फैमिली को सब पता होता है, प्लस मैंने आप लोग के साथ बनाया कपड़ा, तो आई वांट यू ऑल टू नो कि एक बार मैं मुंबई जाऊंगी, इफ आई हैव टू वेयर इट फॉर अ वेडिंग और समथिंग, आई एम गोना गेट द स्लीव्स ऑल्टर्ड, आई विल सी व्हाट अजहर कैन डू अबाउट इट, कि मे बी वो मार्जिन पूरा ही निकाल दे तो बेटर रहेगा, क्योंकि अंदर उन्होंने मार्जिन भी रखा है, सो इट हैज अ लॉट ऑफ एक्स्ट्रा कपड़ा विच इज मेकिंग इट लुक इवन थिकर। एक काम कर, रहने दे दीक्षु, रहने दे, आई विल जस्ट कैरी इट लाइक दैट। एक जगह शी इज पुट पिन हुआ। कलर ऑफ द साड़ी सो सुंदर ना यू गाइस, आई कांट स्टॉप एडमायरिंग इट। इट्स सुबह के 7 बज रहे थे जापान में, एंड दिस इज माय सनलाइट राइट नाउ बिफोर आई गो आउट। हो गया ये परफेक्ट, तो लुक्स रियली गुड। आगे से ठीक लग रहा है? आगे से ये फिर ये मैं एक बार पुल कर लूंगी, हाँ, तो आई थिंक वो तो पोजिंग है ना, पोजिंग में हो जाएगा, पर पीछे से इट्स इंटैक्ट। या इट्स सिक्योर, लुक्स गुड। या द बैक इज लुकिंग सो गुड, बट दीक्षिता व्हाई डोंट यू टेल देम व्हाट द प्रॉब्लम इज? ये दिख रहा है साड़ी के अंदर से ये लटकन, नॉट वन, एक पे एक फ्री। मेरी स्त्री जाएगी इसी कर सर नाउ वेट आउट फ्रॉम यू। सुबह सुबह उठ के मैं इतनी हंसी हूँ ना गाइस, शेप देखा हम लोग ने, सिलेक्शन व्हाट इज दिस, शी इज लाइक इट लुक्स लाइक क्रिसमस में वो मिठाई बनाते करंजी।
The thing is, it's down and he's kept it in a dory so long, it's literally like my ghode ki dum. Ghode ki dum bhi itni lambi. Avatar ki dum. Ghode ki dum bhi itni lambi nahi hoti. Chalo ek baar. This is my bannu. Imagine Sara ke paas koi zap karke dekhi ho usko. ये एक्चुअली नीचे अगर ये ऊपर होता तो फिर भी इट वुड हैंग ब्यूटीफुली डाउन योर बैक. सिंस इट्स डाउन इट्स हैंगिंग ब्यूटीफुली डाउन माय बट डजंट लुक गुड. सो आई वुड रेकमेंड इफ यू आर डूइंग दिस काइंड ऑफ अ बैग जिसमें ये पूरा डिजाइन बैक पे और नीचे डोरी है, डोंट डू लटकन एट ऑल. या विदाउट लटकन इट लुक्स वेरी प्रिटी बिकॉज ऑफ द बॉर्डर. या सो नाउ वी आर गोना टाई अ बो एंड कट दिस इधर से और फिर वो वैसे ही रहेगा इंडिया जाके भी. आई डोंट वांट लटकन ऑन दिस सारी. आई एम गोना यूज दिस ऑन लाइक अ पंजाबी पटियाला सूट प्रोबेबली. इट विल लुक मोर अप्रोप्रिएट ऑन दैट दिस लटकन. बस इतना ना? इतना ही रखना. इतना ही रखना. नहीं उतना भी नहीं. इतना हाँ कट इट. यू आर डूइंग इट. दीक्षिता इज कटिंग द रिबन ऑफ माय लटकन. कभी खुशी कभी गम ना जुदा. प्लीज जुदा हो जाओ हमसे. कभी खुशी कभी शुद्ध देसी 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 रोमांस. कभी हिल्टन वाले मारेंगे. चलो हम क्योटो में शूट करें. बादल से देखो इतने साफ एंड देयर इज नो साइंस ऑफ रेन. यस्टरडे इट वाज सो ग्लूमी. गॉड इज विद मी ऑन दिस एडवेंचर दैट आई लाइक टू डू. एंड अर्ली मॉर्निंग इज ऑलवेज द बेस्ट टाइम. लिटरली नो बडी इज इन द स्ट्रीट्स. क्योटो तो सोते. प्रीड्रिप्ट सारी का सबसे बेस्ट थिंग इज दैट आई एम वॉकिंग सो मच बट आई डोंट हैव एनी फियर दैट द प्लीट्स विल ओपन अप बिकॉज ये सब कुछ सिले हुए एक जगह पे. दैट्स वन मोर एडवांटेज. पहुंच गए. करेक्ट. या लक्ष्य एकदम परफेक्ट गूगल मैप टूर गाइड बन गई है. हम कल उधर गए थे और ये ज्यादा बड़ा है. सो वी हैव कम हियर. लिटरली नोबडी इज देयर. यू कैन हियर द बर्ड्स चिरपिंग. Started doing this just for fun, just for the sake of getting my photo or video. But अभी जो भी मैं internationally साड़ी पहनती हूँ ना, इतने लोग मुझे देख के ऐसे compliment करते हैं. वो लोग identify कर लेते हैं कि I'm an Indian. तो वो culture diversity and it's carried so well that they are all like so happy to see me and they are like Japanese लोग तो सारे ऐसे bend कर करके ऐसे cute सी smile देते हुए जा रहे. It's morning right now, so everybody is like greeting good morning and it's so sweet. दूसरे जितने foreigners भी दिखते हैं, अभी एक group पूरा गया and they were all so smiley and saying good morning. We're not capturing reactions because they are also in their morning element. That's all you guys for my 100% made in India and totally worn in Japan outfit from scratch. क्या सुंदर साड़ी बनी है. इट्स सो कम्फर्टेबल मोर देन एनी थिंग. ऑफकोर्स इट्स एलिगेंट. आई लव साड़ीज लाइक दिस मोर देन द हैवी एम्ब्रॉयडरी वंस. आई एंजॉय साड़ीज लाइक दिस. आई हैव अ हैवी ब्लाउज, अ वेरी नाइस बैक
और फिर ये कपड़ा ही इतना एलिगेंट है बट इतना हल्का है कि बिल्कुल आपकी बॉडी पे भारी नहीं लगता. टू वेयर इट इन जापान, टू ब्रिंग इट टिल जापान, इट वॉज नॉट अ त्रास एट ऑल. प्लस प्री ड्रेप्ड, सो वेरी वेरी इजी इफ यू डोंट नो हाउ टू ड्रेप अ साड़ी लाइक मी. आई लव वेयरिंग अ साड़ी, ओके, इट मेक्स मी फील सो कॉन्फिडेंट एंड जस्ट सो पावरफुल एंड आई फील लाइक माई बेस्ट सेल्फ इन अ साड़ी. तो बहुत ही ज्यादा मजे आए. आई होप यू ऑल एंजॉयड वॉचिंग दिस. ये पूरी साड़ी मेरी 5000 के अंडर बन गई है. पूरा ब्रेक डाउन आई विल पुट ओवर हियर. इफ यू लाइक दिस वीडियो, बिग थम्स अप फॉर दिस वीडियो. साइज कोच और गुस्ट रजन मुजावर, थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग एंड सपोर्टिंग माई चैनल. इफ यू वांट टू बी पार्ट ऑफ नेक्स्ट वीडियो, साइज कोच और यू नो व्हाट टू डू, हिट सब्सक्राइब बटन, बेल आइकॉन राइट नेक्स्ट इट एंड ऑल्सो लीव कमेंट डाउन बिलो सेइंग हैशटैग सारा स्क्वाड. लेट मी नो आप नेक्स्ट कौन से इंटरनेशनल डेस्टिनेशन पे मेरी साड़ी देखना चाहोगे. शायद नेक्स्ट ट्रैवल में चार वहां से हो सकता है. आई विल सी यू इन माय नेक्स्ट वीडियो. बाय.